بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما أنعم وله الشكر على ما ألهم والثناء بما قدم من عموم نعم ابتدأها والسبوغ على إن أشداها وتمام منن ولاها جمع عن الإحصاء عددها ونأى عن الجزاء أمدها وتفاوت عن الإدراك أبدها وندبهم لاستزادتها بالشكر لاتصالها واستحمد إلى الخلائق بإجزالها وثنى بالنجب إلى أمثالها ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الأخيار ولعنة الله على أعدائهم الأشرار أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون السواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين ملك بآواز بلند صلوات پڑھتی اللهم صل على محمد وآل محمد ایجان محترم سن 1442 کا ماہ محرم شروع ہو چکا ہے اور ہر سال کی طرح اس سال بھی مؤمنین کرام کو جیسے ہی چاند نظر آیا محرم کا یا ان کو اطلاع ملی کہ جی محرم کا چاند نظر آ چکا ہے اور کل پہلی محرم الحرام ہے تو چاروں طرف جو ہے مجالس عزا کی تیاریاں کالے کپڑوں کو زیب تن کیا جانا عزا خانوں کی طرف روانہ ہونا مجالس کا اہتمام اور جس دور سے میں اور آپ اس وقت گزر رہے ہیں بہت سارے ممالک ایسے ہیں جہاں پر کسی بھی قسم کی گیدرنگ پر پابندی اس کے باوجود یہ آن لائن مجالس کا اہتمام اور مختلف مقامات پر انٹرنیٹ کی سہولت سے استفادہ کرتے ہوئے مجلس اور ذکر حسین کا اہتمام یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ میں اور آپ کسی طور پر بھی زندہ رہ سکتے ہیں مگر غم حسین کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے بے شک میں اور آپ ذکر حسین ابن علی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے کیونکہ آج پہلی مجلس ہے میں چاہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا کربلا کی اہمیت اور اس ذکر کی اہمیت کے حوالے سے چند جملے عرض کروں پھر میں جن آیات کو سرنامہ کلام قرار دے چکا اس کے حوالے سے انشاءاللہ گفتگو ہوگی لیکن تھوڑا سا اس بات کو بیان کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ ان مجالس کا فلسفہ کیا ہے ان مجالس کے پیچھے مقصدیت کیا ہے کیوں ہر دور میں
हमारे अइम्मा ने इस बात पर खास ताकीद की और बहुत जोर डाला लोगों के दरमियान कि जिक्र हुसैन का एहतमाम होना चाहिए, और ख़ास तौर पर अइम्मा की जो सीरत है, जो रविश है, जो मुख्तलिफ इमामों के हवाले से नकल हुई। सैयद सज्जाद सलामुल्लाह अलैह का वाक़ करबला के बाद 35 साल मुसलसल गिरिया और मुसलसल एहतमाम मजलिस हुसैन। या मफातीहुल जनान में जो रिवायत मौजूद है, आका मौला बाबुल हवाइज इमाम मूसा काज़िम सलामुल्लाह अलैह के हवाले से मौला रजा का ये कहना कि जैसे ही मुहर्रम का चांद नजर आता था तो मेरे बाबा के चेहरे पर फिर मुस्कुराहट दिखाई नहीं देती थी, तबस्सुम गायब हो जाता था, यहां तक कि आशूर का दिन आता था और आशूर के दिन ज़ारो कतार रोते हुए कहते थे, हादा हुवा अल-यौम अल्लज़ी क़त्ला फीहि अल-हुसैन अलैहिस्सलाम, यही वो दिन है जिसमें हुसैन को कत्ल किया गया। और ज़ारो कतार गिरिया करते थे, आवाज़ बुलंद गिरिया करते थे, सारा दिन गिरिया करते हुए गुजारते थे। ये एहतमाम करबला, ये एहतमाम बयान मसाइब, ये एहतमाम बयान फजाइल क्यों है, इसके पीछे वजह क्या है? तो रिवायात मासूमीन को अगर हम बगौर मुशाहदा करें, और उलमा से इन रिवायात को सुनना चाहिए जिनमें बार बार ये बयान होता है कि कोई भी अमल मोहम्मद व आले मोहम्मद की मोहब्बत के बिना कबूल नहीं है। इन मजालिस के, इस गैदरिंग के, इस ऑनलाइन मजलिस के, जो भी मैंने मरसिया सुना, हमारे मोहतरम बच्चे ने कलाम पढ़ा उसको हमने सुना, अभी आप लोग मजलिस समाज फरमा रहे हैं, ये सारा का सारा जो जिक्र है, ये सारा का सारा एहतमाम, थोड़ा सा अगर इसको आप एनालाइज करें और इन चीजों को रियलाइज करने की कोशिश करें, इसका बुनियादी फायदा जो हर एक महसूस कर सकता है कि कोई फायदा हो या ना हो, एक फायदा जरूर है, अगरचे सैकड़ों फायदे हैं लेकिन एक फायदा जो सबके सामने वाजे है, वो फायदा ये कि खुद ब खुद इंसान का इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से, उनकी औलाद से, इन हस्तियों से लगाव बढ़ने लगता है, मोहब्बत बढ़ने लगती है, इश्क हुसैन इब्न अली हमारे सीनों में परवाज करता है। ये खुद एक बहुत बड़ा मकसद है, ये खुद एक बहुत बड़ा फायदा है कि इंसान मजलिस हुसैन के जरिए से अपनी मोहब्बत को परवान चढ़ाए। आप देखिए रिवायात मासूमीन में किस कदर इस बात को बयान किया गया कि बार बार हुसैन इब्न अली का जिक्र, बार बार हुसैन इब्न अली की याद, यहां तक कि यह कहा गया कि जब भी, मैं भरपूर तवज्जो चाहूंगा इन जुमलों के ऊपर, आपकी खास इनायत मुझे दरकार है, जब भी तुम पानी पियो तब तब हुसैन इब्न अली को याद करो, उनके कातिलों पर लानत भेजो और हुसैन इब्न अली पर दुरूद भेजो, सल्लल्लाहु अलैहि या अबा अब्दुल्लाह कहो, लानतुल्लाह अला कातिलीका या अबा अब्दुल्लाह कहो। थोड़ा सा इस हदीस को मैं चाहूंगा आपके सामने खोलना ताकि बात जो है हर शख्स तक अच्छे तरीके से पहुंच जाए, खास तौर पे जो हमारे वो नाजरीन जो कमसिन है उन तक भी बात पहुंच जाए। प्यास हर रोज इंसान को कई मरतबा लगती है, ऐसा नहीं है कि आप दिन में एक गिलास पानी पिए और कहें कि अब मैंने सारा दिन पानी नहीं पिया, जब जब प्यास लगेगी आप तब तब पानी पियेंगे, कई मरतबा इंसान पानी पीता है। मेरे मौला ने यह नहीं कहा, बहुत दिक्कत चाहिए, बहुत ज्यादा जाफिशानी के साथ इन जुमलों को समाप्त फरमाइएगा, पूरी तवज्जो के साथ ये जुमले जाया ना होने पाए। मौला ने यह नहीं कहा कि जब माह मुहर्रम आए और तुम सबील हुसैन से पानी पियो तो मौला हुसैन को याद करना। मौला ने यह नहीं कहा कि जब मजलिस में जाओ और पानी मजलिस तुम्हें पानी पिलाए तो हुसैन को याद करना। मौला ने यह नहीं कहा कि जब तुम किसी जुलूस में जाओ, वहां लगी हुई सबीलों से पानी पियो तो हुसैन को याद करना, बल्कि कहा जब जब, यानी सारा साल, चाहे मुहर्रम हो, चाहे सफर हो, चाहे रबीउल अव्वल हो, चाहे रबीउस सानी हो, चाहे ज़िलक़ादा और ज़िलहज आखिरी महीनों तक, किसी भी महीने, किसी भी दिन, किसी भी रात, किसी भी लम्हे तुम पानी पियो, जैसे ही पानी पियो कहो सल्लल्लाहु अलैहि या अबा अब्दुल्लाह, लअनतुल्लाह अला क़ातिलीका या अबा अब्दुल्लाह, तो आप
तवज्जो कीजिए कि जिक्र हुसैन इब्ने अली को जोड़ा गया है पानी के साथ। इसका मतलब क्या है? इसमें पूरा एक पैगाम मौजूद है। पानी इंसानी बदन की हयात के लिए जरूरी है। अगर इंसान पानी पीना छोड़ दे, मुकम्मल तौर पे पानी को अपनी जिंदगी से निकाल दे, तो प्यास की वजह से मर जाएगा, प्यास लग के उसका इंतकाल हो जाएगा। पानी के बगैर इंसानी बदन जिंदा नहीं रह सकता, बल्कि पूरी इस कायनात में जो हयात है, दरख्तों की हयात है, चरिंद की हयात है, परिंद की हयात है, जितनी भी हयात है, जितनी भी चीजें जिंदा है, कुरान ये कह रहा है कि हमने हर चीज में जिंदगी पानी की वजह से रखी। वजअलना मिनल माए कुल्ल शयइन हय। तो इंसान की जो बदन की हयात है, जो जिस्मानी हयात है, उसका ताल्लुक पानी से है। मासूम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने ये जुमले कहकर कि जब जब पानी पियो तब तब हुसैन इब्न अली को याद करो, उन पर दुरूद पढ़ो, उनके कातिलों पर लानत भेजो, ये पैगाम मुझे और आपको दिया कि जिस तरीके से पानी तुम्हारी जिस्म और बदन की हयात के लिए जरूरी है, वैसे ही तुम्हारी रूह की हयात के लिए जिक्र हुसैन इब्न अली जरूरी है। सलावातुल्लाह व सलामुहु अलैह। जिक्र हुसैन के बिना तुम्हारी रूह में जिंदगी नहीं आ सकती। तुम्हारी रूह मर जाएगी, तुम्हारी रूह सो जाएगी, तुम्हारी रूह गफलतों का, जुल्मतों का, तन्हाइयों का, परेशानियों का, गिरफ्तारियों का शिकार हो जाएगी अगर तुमने जिक्र हुसैन को छोड़ दिया। लिहाजा मैं ये जुमला आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि हम हर चीज के बिना जिंदा रह सकते हैं, लेकिन जिक्र हुसैन के बगैर जिंदा नहीं रह सकते। और आपका ये ऑनलाइन मजालिस का एहतमाम बता रहा है कि जिक्र हुसैन इब्न अली जो है बाइस हयात रूह है। और हर मोमिन जब मजलिस सुनता है, जब जिक्र हुसैन को सुनता है, उसके बाद जब उठता है मजलिस से, उसको एक मानवी ताजगी का एहसास होता है। खास तौर पे जब आंखों से आंसू रवा होते हैं तो उसको एक मानवी ताजगी का एहसास होता है। और यहाँ पर एक और हदीस आपके सामने बयान करके मैं आज की इस तमहीद को मुकम्मल करूंगा। और ये तमहीद इसलिए जरूरी है ताकि हम लोग जितना हो सके इन आंसुओं को जमा कर सके। ये खुद एक बहुत बड़ा मकसद है, ये खुद एक बहुत बड़ा काम है कि इंसान किसी भी तरीके से कोशिश करे कि मेरे आंसू खुश्क ना होने पाए। इमाम रिदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक इरशाद गिरानी मौला फरमाते हैं, मा जफ़तिद्दुमू इल्ला लिकस्वतिल्कुलूब वमा कसतिल्कुलूब इल्ला लिकस्रतिद्दुनूब। ये जो लोग शिकायत करते हैं, अल्लाह ना करे हम में से कोई ऐसा हो, और अगर कोई है तो अल्लाह उसकी इस मुश्किल को हल फरमाए, अल्लाह उसको दर आले मोहम्मद पे आने की सही मानों में रूहानी तरीके से स्पिरिचुअलिटी उसकी मजबूत करके आने की तौफीक अता करे। लोग शिकायत करते हैं, मेरे पास बहुत सारे ऐसे लोग आए जिन्होंने मुझसे ये कहा, बहुत सारे ऐसे केसेस हैं, मुमकिन है एक आधा केसेस हमारे अंदर भी ऐसा मौजूद हो कि जो ये शिकायत करे कि मौलाना मैं मजालिस अज़ा में हाजिर होता हूँ, मैं आशूर के दिन भी आके मजलिस में बैठता हूँ, लेकिन मेरे आंसू नहीं निकलते, आंसू खुश्क हो गए। जितने मसाइब सुन लूं, जितने नोहे, जितने मरसिये सुन लूं, मेरे आंसू नहीं निकलते। ये एक बीमारी है, लेकिन मुश्किल हमारी ये कि अगर हम लोग थोड़ा सा सर में दर्द हो, थोड़ा सा कहीं पेन हो जाए बॉडी में, जिस फिजिकली थोड़ा सा भी डिस्टर्ब हो, दौड़ कर डॉक्टर के पास जाते। लेकिन अगर स्पिरिचुअलिटी हमारी मुकम्मल तौर पे जैसे कहा जाए तबाह हो, बर्बाद हो चुकी हो, टोटली डिस्ट्रॉयड हो, हमें कोई परवाह नहीं होती, हम किसी आलम दीन से रुजू नहीं करते कि मौलाना मुझे रोना नहीं आता, मौलाना मुझे आंसू नहीं आते, इसका ताल्लुक देखिए रूह से है। मौला रजा अलैहिस्सलाम ने आठवें मौला ने इस मुश्किल को हल किया। ये मुश्किल का हल किसी आलम दीन का, किसी मौलाना का बताया हुआ नहीं है। किसी को भी परेशानी हो कि जी मेरे आंसू नहीं आ रहे, मौला रजा ने हल बता दिया, कहा मा जफ़तिद्दुमू, आंसू खुश्क नहीं होते, इल्ला लिकस्वतिल कुलूब, मगर ये कि जब दिल सख्त हो जाए, दिल पथरा जाए, जब इंसान का दिल सख्त हो तो फिर आंसू नहीं निकलते, आंसू खुश्क हो जाते। उसके बाद मौला फरमाते हैं वमा कसतिल कुलूब, और दिल को तो अल्लाह ने बनाया ही, खून का एक लोथड़ा है, दिल में तो खून की रवानी होती है, दिल कभी सख्त हो ही नहीं सकता। ये मौला का इरशाद, वमा कसतिल कुलूब, दिल सख्त हो ही नहीं सकता, खालिक दिल जो है, जो दिल को बनाने वाला है, उसने दिल को नरम पैदा किया, तो दिल सख्त नहीं हो सकता, इल्ला एक सूरत में, मगर ये कि एक एक्सेप्शनल सिचुएशन मौलाना ने बयान की, इल्ला लिकसरत ज़ुनूब, मगर ये कि जब गुनाह बढ़ जाए।
अगर मेरे आंसू खुश्क हैं इसका मतलब मेरे गुनाह जो है वो ज्यादा है। मुझे अपने आप को कंट्रोल करना होगा, अपनी निगाहों को पाकीजा बनाना होगा ताकि माह मुहर्रम में सैयदुश्शुहदा की मजलिस में इधर नाम हुसैन आए और उधर मेरी आंखों से आंसू जारी हो जाए। इन लक़त्ल हुसैन हरारतन फी क़ुलूबिल मुमिनीन ला तबरदु अबदा। हुसैन इब्न अली के जिक्र में और उनकी शहादत के बाद उनके कत्ल की वजह से एक ऐसी हरारत और एक ऐसी तड़प है मोमिनों के दिलों में जो कभी खत्म नहीं हो सकती। जो मोमिन होगा उसके ईमान की निशानी यह है कि हुसैन इब्न अली के लिए उसकी आंखों में नमी आ जाएगी, उसकी आंखों से अश्क जारी हो जाएंगे। तो ये मजलिसें इस बात का सबूत है कि मैं और आप मोमिन हैं। इन मजलिसों में शिरकत, इन मजालिस अज़ा में आकर जिक्र अली औलाद अली को सुनना, जिक्र फ़ज़ाइल को सुनना, जिक्र मसाइब को सुनना, ये इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि रूह है ईमानी हमारे अंदर बेदार है। जितना हो सकता है इन मजालिस में, खास तौर पे ऑनलाइन मजालिस में, इंसान अदब को मलहूज खातिर रखे, अपनी तमाम मसरूफियात को छोड़ दे मुकम्मल तौर पे, और जितना हो सके पूरे एहतमाम के साथ कि कोई डिस्टर्बेंस ना हो, कोई चीज ऐसी ना हो जो मेरी इस मजलिस के दरमियान रुकावट बने। मैं पूरे एहतमाम से मजलिस को सुनूं। तमहीद जो है मुकम्मल हुई। अब हम लोग चलते हैं उन आयात इलाहिया की तरफ जिनको सरनामा कलाम बनाया गया इन चार मजालिस के लिए, जिसमें इंशाल्लाह मैं हाजिर खिदमत रहूंगा। सूरह यासीन जो कि कल्ब कुरान है, तो कुरान का दिल कहा और मैंने और आपने दिल नहीं कहा, नबी अकरम ने कहा। इन लिकुल शैइन कल्बन व कल्बुल कुरआने सूरत यासीन। हर चीज का एक दिल हुआ करता है, कुरान का दिल सूरह यासीन है। सूरह यासीन की इब्तदाई 12 आयतों की तिलावत का शरफ मैंने आपके सामने हासिल किया। इरशाद रब्बुल इज्जत हो रहा है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू उस अल्लाह के नाम से जो अल्लाह रहमान भी है और रहीम भी है, रहमत आम्मा भी रखता है, रहमत खासा भी रखता है, वो हर एक के लिए अपनी रहमत रखता है, हत्ता के कुफार और मुशरिकीन जो है उनके लिए भी उसकी एक रहमत पाई जाती है। जब उसने हैवानात को रिज्क दिया है उसने कुफार और मुशरिकीन को भी रिज्क दिया है, लेकिन कुछ रहमतें हैं जो रहमतें खासा शुमार होती है, जिनमें से एक रहमत का ताल्लुक इसी मजलिस से। ये मजलिस हर एक को नसीब नहीं होती, इसको नसीब हो जाए इसका मतलब अल्लाह की रहमत खासा ने उससे ताल्लुक पैदा किया, अल्लाह की रहमत खासा उसके मशमूल हाल हुई है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। यासीन, ए सैयद सरदार, ए इंसान। मुख्तलिफ तर्जुमे इस यासीन के किए गए, लेकिन बहरहाल जो मोहताद जुमले हैं वो यही कि इन हरूफ का तर्जुमा खुदा जानता है और खुदा का हबीब जानता है, इससे खिताब हुआ। यासीन वल कुरान अल हकीम, कसम है उस कुरान की जो हिकमत से भरा हुआ है। अल्लाह के रसूल जाने से पहले यही तो कह कर गए थे, इन्नी तारिकुन फीकुम मुस्तकलैन किताब अल्लाह व इतरती। मैं तुम्हें दो चीजें छोड़कर जा रहा हूँ, किताब खुदा और मेरी इतरत। मा इन तमस्सक तुम बेहमा लन तदिल्लू बादी, अगर तुमने इन दोनों को थाम कर रखा तो कभी भी तुम गुमराह नहीं होगे। नजात के लिए जामिन दो चीजें हैं, कुरान और इतरत। कुरान वो है जो हिकमत से भरा हुआ है, और इस हिकमत को सही मानों में अगर खोल के बयान करे तो उसे इतरत कहते हैं, उसे अहले बैत कहते हैं। वल कुरान अल हकीम, इन्नका लमिनल मुरसलीन, ए रसूल बेशक आप मुरसलीन में से हैं, आप रसूलों में से हैं, आपको खुदा ने पैगंबर बनाकर भेजा है। वो हस्ती जो ये कहे कि कुंत नबीयन व आदम बैनल माए वत्तीन, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम मट्टी और पानी के दरमियान थे, जब आदम का पुतला भी नहीं बना था मैं तब भी नबी था। उस नबी को ये कहा जा रहा है इन्नका लमिनल मुरसलीन, बेशक आपको रसूल बनाकर भेजा गया। और इस टुकड़े की वजाहत मजीद होगी जब अगली आयत आपके सामने मैं तिलावत करूंगा। देखिए इन आयत में रसूल का स्टेटस हमारे सामने वाजे हो रहा है। कुरान की कसम खाकर ये बताया जा रहा है कि अगर रसूलों में कोई रसूल है जो मुरसलीन में से है, वो खातमुल अंबिया सलावातुल्लाह वसलामु अलैहि की ज़ात अकदस है। और उसके बाद ये कहा आला सिरातिल मुस्तकीम,
اے رسول آپ صراط مستقیم پر ہے, آپ سیدھے رستے پر ہے, ساری دنیا شب و روز دعا کرتی ہے اہدنا الصراط المستقیم, بار اللہ ہمیں صراط مستقیم کی طرف لے کر چل, لیکن رسول سے کیا کہا جا رہا ہے, آپ صراط مستقیم پر ہیں. یہ امتیاز امتیاز رسول ہے, یہ مقام مقام رسول ہے کہ آپ صراط مستقیم پر ہیں. تنزیل العزیز الرحیم, یہ قرآن کون سا قرآن ہے, یہ وہ قرآن ہے جو رب کا نازل کردہ قرآن ہے. العزیز وہ رب, عزیز عزت والا, قدرت والا, غلبے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے. اب یہاں تک رسول اکرم کے امتیازات اور قرآن کے امتیازات اور قرآن کی قسم کھا کر رسول کی عظمت کو بیان کیا گیا. اب اس کے بعد مقصد بیان ہو رہا ہے کہ رسول کو بھیجا کیوں گیا. پانچ آیتوں کے بعد چھٹی آیت میں تنزیل العزیز الرحیم, پانچویں آیت چھٹی آیت یہ ہے, لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون. اے رسول ہم نے آپ کو بھیجا ہے ایک ایسی قوم کی طرف جس قوم کے آبا و اجداد نہیں سدھرے تھے, انہوں نے نبیوں کے ڈرانے کو, نبیوں کے انذار کو قبول نہیں کیا تھا. بڑی توجہ چاہوں گا تاکہ عظمت رسول واضح ہو اور ہماری گفتگو یہاں سے آگے بڑھے. ایک دفعہ کسی نبی کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کو ایسی قوم کی طرف بھیجا جا رہا ہے جو بڑی بہترین قوم ہے, جو بڑی بات سننے والی قوم ہے, اور ان کے بزرگوں کا بھی یہ وتیرہ رہا ہے کہ بات کو سنتے تھے لوگ, ان کے بزرگوں کا بھی یہ سلیقہ رہا ہے کہ بڑے سمجھدار, بڑے سلجھے ہوئے, بڑے اچھے لوگ تھے. تو تبلیغ کرنے والے کو بھی خوشی ہوتی ہے کہ ہاں میں ایسی جگہ پہ جا رہا ہوں جہاں پہ لوگ بات سنیں گے. یا اگر آج کی مثال لیجئے, کسی مولانا کو, کسی عالم دین کو کسی علاقے میں بھیجا جائے تبلیغ کے لیے کہ وہاں جا کر آپ لوگوں کو شرعی مسائل سکھائیں, لوگوں کو دین سے آشنا کریں, لوگوں کو دین کے قریب کریں, اور کہا جائے کہ بڑے اچھے لوگ ہیں, بڑی خدمت کرنے والے لوگ ہیں, بڑے بہترین لوگ ہیں, عالم دین خوشی خوشی جائے گا. لیکن اگر یہ کہا جائے کہ ان کے جو بڑے تھے وہ بھی نہیں سدھرے تھے, انہوں نے آج تک کسی عالم کی بات نہیں مانی, اور امید یہی ہے کہ آپ کی بھی بات نہیں مانیں گے, یہاں اگر کوئی جائے تو واقعاً اس کا دل و گردہ بڑا ہے, واقعاً بڑا جگر رکھتا ہے, واقعاً بڑا دل رکھتا ہے جو کسی ایسے مقام پر جائے جہاں پہ امید ہی نہ ہو سدھرنے کی. اب ذرا ان جملوں کو اور ان آیات الہیہ کے ترجمے کو سنیے گا. سورہ یاسین ماشاءاللہ ہمارے بزرگ ہمیں نصیحت بھی کرتے تھے روزانہ صبح پڑھنی چاہیے, اور ہمارے بزرگ ہمیں دیکھا پڑھتے بھی ہیں روزانہ, تو انہی آیات کا ترجمہ جو آپ لوگ بارہا سماعت فرما چکے ہیں. لتنذر قوماً, اے رسول آپ کو ڈرانے کے لیے بھیجا ایسی قوم کو ڈرانے کے لیے, ما انذر آباؤہم, جن کے آبا و اجداد نہیں ڈرے, انہوں نے ڈرنے کو قبول نہیں کیا. فہم غافلون, یہ قوم غفلت زدہ قوم, ایک دفعہ کہا جاتا ہے قوم اچھی ہے, ایک دفعہ کہا جاتا ہے قوم بالکل غافل ہے, سنتی نہیں کسی کی بات. یہ جملہ کہنے کے بعد کا لقد حق القول علی اکثرہم فہم لا یؤمنون, یہ قوم ایسی قوم ہے جن میں سے اکثر پر عذاب پکا ہے, اکثر جو ہے بوجہل کا مزاج رکھنے والی قوم ہے. قوم لا یؤمنون, انہوں نے ایمان نہیں لانا. اب آپ دیکھیے ذرا قوم کی کیسی صفات بیان ہو رہی ہیں, کتنی خطرناک قوم ہے. پہلے کیا جملہ کہا, آپ کو ایسی قوم کو ڈرانے بھیج رہے ہیں جن کے آبا و اجداد نہیں ڈرے, غافل لوگ تھے. اس کے بعد کا ان میں سے اکثر پر عذاب پکا ہے, ایمان نہیں لائیں گے. پھر اس کے بعد تیسری آیت میں کہا اس قوم کو بیان کرتے ہوئے, انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا فہی الی الاذقان فہم مقمحون. انا جعلنا, ہم نے قرار دیا, فی اعناقہم, انوق عربی میں کہتے ہیں گردن کو, فی اعناقہم, ان کی گردنوں میں ہم نے توق قرار دی ہے, غل قرار دی ہے, اغلالا, غل کی جمع اغلال. انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا فہی الی الاذقان فہم مقمحون, یہ ایسے توق ہے جو ان کی ٹھوڑیوں سے جڑے ہوئے ہیں. فہم مقبہون, ان کے سر اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں, سامنے کچھ دیکھنا چاہے دیکھ نہیں سکتے, توق اتنے بڑے ہیں کہ ٹھوڑیوں سے متصل ہیں, سر ان کے اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں, سامنے کا حصہ بھی ان کو دکھائی نہیں دیتا. وجعلنا من بین ایدیہم سدن ومن خلفہم سدن فہم لا یبصرون, ہم نے ان کے آگے بھی دیوار کھڑی کر دی ہے, ان کے پیچھے بھی دیوار کھڑی کر دی ہے, یہ لوگ دیکھ نہیں سکتے. اب آپ ذرا قوم کی حالت کو دیکھتے جائیے, میں پھر سے ریپیٹ کروں گا,
ऐसी कौम जिनके बड़े नहीं सुधरे थे, ऐसी कौम जो गाफिल कौम है, ऐसी कौम जिस कौम पर अजाब इलाही अक्सर पर पक्का हो चुका है, इन्होंने ईमान नहीं लाना है, ऐसी कौम जिनके गलों में तौक पड़े हुए, सर इनके ऊपर उठे हुए, ये कुछ देख नहीं सकते, ऐसी कौम जिसके आगे भी दीवार है जिसके पीछे भी दीवार, यानी जिसको ना अपना अगला दिखाई देता है ना अपना पिछला दिखाई देता है, कुछ देखने पर कुदरत ये लोग नहीं रखते। उसके बाद आखिरी आयत में ये कहा इस कौम की सिफात बयान करते हुए, सवाउन अलैहिम अंधरतहुम अम लम तुंधिरहुम ला युमिनून, ए नबी अकरम आप इनको डराएं या ना डराएं बात बराबर है, आप इनको तबलीग करें या ना करें बात बराबर है, आप इनको सुधारें या ना सुधारें, इतनी बदतरीन कौम है ये कुरान है सूरह यासीन। कमाल मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिह का ये है, कमाल उस नबी मुरसल का ये है, कमाल खातमुन नबीयीन का ये है, कमाल नबी उम्मी का ये है, कमाल मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिह का ये। एक ऐसी कौम जो अपनी बेटियों को जिंदा दरगोर किया करती थी, एक ऐसी कौम जो बुराइयों में मुब्तला थी, एक ऐसी कौम जो शायद रूए जमीन की बदतरीन कौम थी, ना जिनके बड़े सुधरे थे ना इन्होंने सुधरना था, जो गाफिल थी, जो बेईमान थी, जिन पर अजाब पक्का था, जिनके आगे पीछे दीवारें थी, जिनके गलों में तौक थे, जिन्होंने न सुधरने की कसम खाई थी, नबी अकरम ने जब इसी कौम में तबलीग को आगाज किया और पैगाम इलाही को पहुंचाया, तो इन्हीं लोगों में से जब बनाया तो किसी को अम्मार बनाया, किसी को मिकदाद बनाया, किसी को सलमान बनाया, किसी को बुजर बनाया। ये मकाम मकाम मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिह है। अब हमें समझ में आता है कि ये दीन कितनी सख्तियों से और कितनी जहमतों से पहुंचा, कितना नबी को तंग किया गया, कितना ज्यादा नबी को टॉर्चर किया गया, कितनी तकलीफ दी गई, यानी ऊंट की गंदगी ये कह देना जुमले आसान है, लेकिन अगर किसी के साथ हो तब वो समझेगा इसका मतलब क्या होता है। ऊंट को ज़बह करने के बाद पेट में जो भी गलाजत थी, गंदगी, वो रसूल के ऊपर फेंक दी जाती है, वो जुड़ी रसूल के ऊपर फेंक दी जाती है, रसूल के अमामे को खोलकर उनकी गर्दन में डाला जाता है और मस्जिद से बाहर उनको खींच कर निकाला जाता है, वो नाजेबा हरकतें की जाती हैं, बच्चों से संगबारान जिसे कहा जाए पत्थरों की बारिश करवाई जाती है रसूल पर, चारों तरफ रसूल के जिस्म अकदस पर जख्मी जख्म है, खून बह रहा है। ऐसे में एक मुशरिक नाकदी सुना कि रसूल ये कह रहे हैं, या रब रहम कौमी, ऐ मेरे परवरदिगार मेरी कौम पर रहम कर, वहदहिम और इनको हिदायत से मुनव्वर फरमा, इनको हिदायत अता कर दे, मेरी कौम को हिदायत दे दे। ये नबी का जज्बा है जो सूरह यासीन में बयान हो रहा है। अब 11वीं आयत की तरफ चलते हैं और 11वीं आयत अजीब आयत है, इस आयत से हम लोग मुत्तसिल हो जाएंगे एक और जिक्र के साथ। नबी को जब ये बयान कर दिया ये कौम बड़ी बुरी कौम है, ये कौम बड़ी बदमाश कौम है, ये कौम बड़ी ही गुमराह किस्म की कौम है, उसके बाद वो कौन से लोग हैं जो हिदायत पा सकते हैं, वो कौन से लोग हैं जिनको नबी अकरम की हिदायत से फायदा होगा, 11वीं आयत में बयान किया गया। इन्नमा तुंदिरो, बहुत ही प्यारी आयतें, बहुत ही ऐसी आयतें जिनको इंसान सुनकर अपने ईमान को ताजा कर सके। इन्नमा तुंदिरो मन तबअ ज़िक्र व खशिया रहमान बिलगैब फबशिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम। ऐ रसूल, आप उसे हिदायत दे सकते हैं, आप उसे इंतजार कर सकते हैं, उसे डरा सकते हैं, उसमें खौफ इलाही पैदा कर सकते हैं, उसको दीनो ईमान से करीब कर सकते हैं। मन तबअ ज़िक्र, जो ज़िक्र की इत्तबा करे, वख़शिया रहमान बिलग़ैब, और अपनी तन्हाइयों में अल्लाह से डरे, अपनी तन्हाइयों में रहमान से डरे, फबशिरहु बिमग़फ़िरतिन, जो ऐसा शख्स होगा जो जिक्र की इत्तबा करने वाला होगा, जो अपनी तन्हाइयों में रहमान से डरने वाला होगा, इसको आप बशारत दीजिए, खुशखबरी दीजिए कि इसके गुनाह बख्शे जाएंगे और इसको अजर अजीम मिलेगा, अजर करीम इसको मिलेगा। रिवायात ने जब इस आयत को खोला, इन नमा तुंजरो मन तबा जिक्र, तो जिक्र को यूं बयान किया कि जिक्र का एक मिजदाक कुरान है, इसने कुरान की इत्तबा की, और एक मिजदाक अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब सलावातुल्लाहि व सलामुहु अलैहि की जात अक्दस है, यानी जो हुब्बे अमीर कायनात अपने दिल में रखे। अब कबल इसके कि मैं आगे बढ़ाऊं गुफ्तगू को, आपके सामने एक बहुत
इल्मी बात अर्ज करना चाहूंगा। जाहिर सी बात है मजालिस में चारों तरफ लोग खिताब कर रहे हैं और उनमें कुछ ऐसे लोग भी हैं जो मन पसंद बातें करने के आदी हैं और बसा औकात वो ऐसी गलत बातें कर जाते हैं जिससे बहुत ज्यादा गुमराही फैलती है। एक बात वो ये कि अगर कोई भी खतीब आप चाहकर ये कहे कि जी इस आयत का बस यही तर्जमा और माना है जो मैंने कर दिया, बाकी सब गलत है, इस आयत के यही मसादिक है और सब गलत है, इस आयत ने बस यही है और कुछ नहीं, कुछ इक्का दुक्का आयतें तो ऐसी हैं जैसे आयत अथीर है उसमें मसादिक मुअय्यन है, इन्नमा वलियुकुम अल्लाह वाली आयत है उसमें मसादिक मुअय्यन है, लेकिन उसके अलावा सैकड़ों आयतें ऐसी हैं जिसकी मुख्तलिफ तफासीर मुमकिन है। तो अगर कोई भी आपसे ये आकर कहता है कि जी बस यही एक तफसीर है जो फजाइल से मिसाल के तौर पर मरबूत है, बाकी सारी तफसीर नऊज़ु बिल्लाह गलत है, इसका मतलब ये शख्स गुमराही फैला रहा है। जब खुद मासूमीन ने बयान किया कि एक एक आयत की कई कई तफासीर मुमकिन है, सूरह बकरा की एक आयत के बारे में मेरे मौला अली ने इरशाद फरमाया मैं इस आयत की 10 लाख तफसीरें बयान कर सकता हूँ। कुरान की हर हर आयत अपने अंदर कई कई मानी रखती है, लिहाजा मन इत्तबा ज़िक्र, जिसने जिक्र की इत्तबा की जी क्या मुराद है, जिक्र की इत्तबा कुरान की इत्तबा बिल्कुल ठीक है, जिक्र की इत्तबा अमीरुल मोमिनीन की इत्तबा, या अली जिक्रो का जिक्री व जिक्री जिक्रुल्लाह व जिक्रुल्लाह इबादा, ऐ अली तुम्हारा जिक्र मेरा जिक्र है, मेरा जिक्र अल्लाह का जिक्र है और अल्लाह का जिक्र इबादत है, जिक्र अलीयन इबादा, अली का जिक्र इबादत है। मजालिस आज़ा में हम लोग जिक्र अली इब्न अबी तालिब करते हैं और गुफ्तगु मेरे मौला के जिक्र तक पहुंच गई तो अब फलसफे जिक्र अली भी बयान हो जाए ताकि गुफ्तगु और आगे बढ़े। क्यों अली इब्न अबी तालिब का जिक्र करते हैं, इस जिक्र की वजह क्या है? बहुत सारी वजूहात, जिस तरीके से जिक्र हुसैन और रूह की हयात के लिए जरूरी, वैसे ही जिक्र अली इब्न अबी तालिब भी रूह की हयात के लिए जरूरी है, लेकिन एक अहम तरीन मकसद ये है कि मैं और आप हक और बातिल से आशना रहें, मैं और आप हक और बातिल का इदराक रखें और हमें ये बात मालूम हो कि रसूल अकरम के बाद तमाम फजाइल के मालिक शख्स को, तमाम कमालात के मालिक शख्स को उम्मत ने उसके हक से दूर किया और हक को गसब करने के बाद हक गैरों को दिया, और अगर मसनद खिलाफत पर अली इब्न अबी तालिब सलामुल्लाह अलैह बैठ जाते तो आज उम्मत इतनी मुश्किलात से दोचार ना होती, आज चारों तरफ हक का बोलबाला होता। जो मासूम का इरशाद है अगर गदीर में ऐलान करदा विलायत को मान लिया जाता, सब मान लेते तो नेमतें आसमान से भी बरसती और जमीन से भी निकलती, चारों तरफ से नेमतों की भरमार होती, कोई मुश्किल ना होती। लेकिन हक अली को जो गसब किया गया, इससे उम्मत में कितनी गुमराही पैदा हुई, कितनी मुश्किलात पैदा हुई, इस बात को आया करने के लिए मकसद है। बार बार हम लोग जिक्र फजाइल अली करते हैं और बताते हैं देखो अली जैसा कोई नहीं था, फकत अली इब्न अबी तालिब सलामुल्लाह अलैह की जात है जो अमीरुल मोमिनीन कहलाने की हकदार है। अगर कोई सिद्दीक अकबर है तो वो अली इब्न अबी तालिब है, अगर कोई फारूक आजम है जो मेरे मौला के अलकाब में से है, मौला मुत्तकियान है और कोई नहीं। ये जिक्र अली इब्न अबी तालिब इबादत है, अली के चेहरे को देखना इबादत है, अली अली करना इबादत है, मुसलसल फजाइल अली पढ़ना इबादत है। जिस कदर हो सके कोशिश कीजिए, वो लोग जो इन ऑनलाइन मजालिस को सुन रहे हैं, अगर माह मुहर्रम और सफर जाहिर सी बात है अशरा तो हो रहा है भी इंशाल्लाह 12 मजलिसें होंगी, इसके बाद अगर किसी दिन मजलिस नहीं भी होती तो कोशिश करें किसी किताब को उठाकर, जो घर का बड़ा फर्द है, सरबरा है, चाहे वो बाप की शक्ल में हो या माँ की शक्ल में या बड़े भाई की शक्ल में या बड़ी बहन की शक्ल में, एक रिवायत फजाइल की पढ़े, हदीसे के साथ बैठकर पढ़े, ये खुद जिक्र हदीसे के साथ जिक्र फजाइल मौजूद है, उसके बाद एक नोहा पढ़े, ताकि ये मकसदियत जो एक एहया अमर है, जो आले मोहम्मद के दीन को जिंदा करने का एक पैगाम है, ये सिलसिला हम सब के जरिए से जारी रहे, कोई भी ऐसा ना हो कि जो इस मकसद से पीछे रह जाए। अली का जिक्र मुसलसल करना है, हुसैन इब्न अली का जिक्र मुसलसल करना है, ताकि इन दोनों जिक्रों के जरिए से हमारी नजात की राह मुस्तकीम रहे और नजात की राह हमारी
मुकम्मल तौर पे हमारी निगाहों के सामने रहे। यही हमारी नजात है कि हम जिक्र अली या औलाद अली से मुतमस्सिक रहे। इन्नमा तुन्ज़िरु मन इत्तबअ ज़िक्र, ए रसूल आप उसे डरा सकते हैं जो जिक्र की इत्तबा करे। मैं जुमले को आसान कर दूं, ए रसूल आपकी हिदायत उसे ही मिलेगी जो अली वाला होगा। हिदायत रसूल उसके लिए है जो अली वाला है, जो अली वाला नहीं, जो कुरान वाला नहीं, उसको रसूल की हिदायत नहीं मिल सकती। रसूल की हिदायत तभी मिलेगी जब मोहब्बत अली से दिल सरशार होगा। इसीलिए वो लोग जो अपनी तन्हाइयों में बैठकर गीबतें करते थे अली इब्न अबी तालिब की, कई मरतबा उन्होंने देखा अकेले में बैठकर गीबत कर रहे हैं, अकेले में बैठ के मौलाए मुत्तकियान को नऊज़ु बिल्लाह बुरा कह रहे हैं, उनकी शिकायतें एक दूसरे से कर रहे हैं। अचानक ही रसूल मस्जिद नबवी के दरवाजे से वारिद होते थे और गजब के आसार चेहरे पर नुमायां थे, और गुस्सा जो था, जो इलाही गुस्सा था, जो गजब गजब इलाही था, वो चेहरे पर नुमायां था। और इलाही इसलिए कह रहा हूं कि फकत खुदा की खातिर था, ये हवाए नफ्स की खातिर, ये माले दुनिया की खातिर नहीं था, ये मोहब्बत अली में था ये गुस्सा। एक जगह मैंने ताबीर इस्तेमाल की, गजब आया रसूल के चेहरे पर, गजब के आसार नमूदार हुए, तो एक साहब जो है उन्होंने कहा रसूल को तो गजब हो ही नहीं सकता, और एतराज कर दिया, और बड़ा उन्होंने लंबा चौड़ा एतराज किया कि आपने ये लफ्ज सही इस्तेमाल नहीं किया। जबकि मैंने ये लफ्ज जो इस्तेमाल किया इसलिए इस्तेमाल किया कि हर इमाम ने दूसरे इमाम के लिए इन जगहों पर यह लफ्ज इस्तेमाल किया, रसूल के चेहरे पे, मौला अली के चेहरे पे, हत्ता ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लिए गजब की रिवायतें मौजूद है कि गजबनाक हुई, किनसे गजबनाक हुई, क्या गजब के आसार नुमाया हुए। बहरहाल एक अलग मौजू है, लेकिन ये बात वाजे कर दूं कि इनका गजब फकत खुदा के लिए, अब खुदा के लिए तो ये गजब भी इबादत है इनका, ये गजब भी सिर्फ खुदा के लिए, इनका कोई अमल इबादत से खाली नहीं। रसूल के चेहरे पर गजब के आसार नुमाया है, मस्जिद में दाखिल होते हैं और कहते हैं मन आदा अलियन फकद आदानी, जिसने अली को अजियत दी उसने मुझे अजियत दी, मन फारक अलियन फकद फारक अली, जिसने अली को छोड़ा, जिसने अली से जुदाई इख्तियार की उसने मुझे छोड़ा, मुझसे जुदाई इख्तियार की, मन अगज़ब अलियन फकद अगज़बनी, जिसने अली को गजबनाक किया उसने मुझे गजबनाक किया, मन सब अलियन फकद सबनी, जिसने अली को गाली दी नऊज़ु बिल्लाह उसने मुझे गाली दी। ये हदीसे उलमा अहले सुन्नत ने नकल की। समझ में आता है कि जिक्र अली किस कदर रसूल अकरम को अजीज है, जिक्र अली किस कदर रसूल को अजीज है कि कहा अन्नज़रु इला वजह अली इब्न अबी तालिब इबादा, अली के चेहरे को देखना इबादत है। ये किसी को देखना इबादत हो जाए, थोड़ा सा इसके बारे में भी सोचिएगा कि आपने एक निगाह की किसी की तरफ और इबादत हो गई, खुदा की बंदगी हो गई, क़ुर्ब इलाही हासिल हो गया। ये वाकयान वो कमाल है जिस पे अक्ल इंसानी हैरान रह जाती है। इंशाल्लाह कल की मजलिस में मौका मिला तो इस नज़र इला वज़ह अली इबादा को मजीद आपके सामने खोलूंगा, लेकिन आज की मजलिस में, आज की मजलिस का बस ये आखिरी पैगाम सुनते जाइए कि जिस कदर जिक्र अली या औलाद अली किया जाए कम है। सारी जिंदगी आप फजाइल पढ़ते रहे, फजाइल सुनते रहे, आपको ये कहने का हक नहीं कि जी मैंने बहुत फजाइल सुने, मैंने बहुत फजाइल पढ़े हैं, जब रसूल अल्लाह ये कह रहे हो कि मैंने छुपाए हैं फजाइल, मैंने तो सारे फजाइल सुनाए ही नहीं। जब रसूल अल्लाह ये कह रहे हो कि अल्लाह ने इतने फजाइल अली को दिए हैं कि कोई गिन नहीं सकता, जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाले ये कह रहे हो कि अली के फजाइल बेशुमार हैं, बेहिसाब हैं, अनगिनत है, किसी की क्या मजाल है कि वो फजाइल अली को गिन सके, समेट सके, तो मेरी और आपकी 50-60 साल की छोटी छोटी उम्रें के जिनमें हम लोग शायद 10 से 12 साल या 15 साल अगर जमा किया जाए उन घंटों को, जो घंटे हमने मजालिस में गुजारे तो 10-12 साल मैक्सिमम 20 साल बनेंगे, इससे ज्यादा नहीं बनते। इन सब को जमा किया जाए तो 20 साल में इंसान कैसे कह सकता है कि मैंने सारे के सारे फजाइल सुन लिए, मैंने हर किस्म की जो है मौला अली की फजीलत सुन ली। बहुत सारे मकामात पे बंदा हकीर ने फजाइल की कुछ रिवायतें पढ़ी तो कुछ बूढ़ों ने आकर ये कहा कि जी हमने तो आज तक, हम तो जिंदगी भर फजाइल सुनते रहे, आज तक ये रिवायत नहीं सुनी। ये जुमला कहना ठीक नहीं है,
हर खतीब का, हर आलिम का अपना मुताला, मुमकिन है आपने ना सुना हो, मुमकिन है कि आप की निगाहों से कोई चीज ओझल हो गई हो, आपकी समाज से कोई चीज न गुजरी हो, आपकी बसारत में कोई चीज ना आई हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि नहीं। खास तौर पे फ़ज़ाइल अमीरुल मोमिनीन ज़िक्र अली इब्ने अबी तालिब सलामुल्लाह अलैह जिस कदर किया जाए उतना कम है, इसको और बढ़ाना चाहिए। फ़ज़ाइल अमीरुल मोमिनीन सुबह शाम पढ़ने चाहिए। हदीस के साथ को इंसान सुबह शाम पढ़े, दुआ तवस्सुल सुबह शाम पढ़े, दुआ कुमैल दुआ नुतबा अपनी जिंदगी का सलीका और वतीरा बनाए। आज हमारे यहाँ जुमा है, वहाँ शब जुमा है या वहाँ पे शब हफ्ता है मुझे नहीं मालूम, बहरहाल ये कि जो भी दुआएं और अजकार इन रातों के हवाले से हैं, जो भी जिक्र इन रातों के हवाले से, खास तौर पे अय्याम आज़ा में कोशिश करें कि ज्यादा से ज्यादा जिक्र अली या औलाद अली हो, जिक्र हुसैन और औलाद हुसैन हो। करबला का जिक्र जब आता है तो इंसान को बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है, बहुत सारे जज्बे, बहुत सारी चीजें, बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो इंसान की जिंदगी को बना देती हैं। एक तरफ मैं और आप जब करबला के जिक्र को बयान करते हैं तो एक सिलसिला पूरा खानदान इस्मत का है जी। करबला की माएं ऐसी माएं थी, कौन सी माएं? ज़ैनब कुबरा जैसी माएं, उम्मे कुलसूम जैसी माएं, और रुबाब जैसी माएं, उम्मे लैला जैसी माएं, ये खानदान अहले बैत से ताल्लुक रखने वाली माएं थी। ज़ैनब कुबरा अली इब्न अबी तालिब की बेटी हैं सलामुल्लाह अलैहिमा, उम्मे कुलसूम अली इब्न अबी तालिब की बेटी हैं, रुबाब ज़ौजा हुसैन इब्न अली की, उम्मे लैला ज़ौजा हुसैन इब्न अली हैं। तो रिश्ते ऐसे हैं, क़ुर्बतें ऐसी हैं, कहा जा सकता है जिसका शौहर हुसैन जैसा हो उसमें ये सब्र, उसमें ये अज़्म, उसमें ये हौसला हो सकता है। इसका बाप अली जैसा हो वो बेटी अगर अपने बच्चों को रवाना कर दे तो जाए ताज्जुब नहीं, मुमकिन है कोई ये कहे, लेकिन बहरहाल माँ का दिल होता है। लेकिन न जाने हुसैन इब्न अली के नाम और हुसैन इब्न अली की मजलूमियत ने कैसा असर छोड़ा कि हर शख्स मजलूमियत हुसैन के लिए ऐसे तड़पता है जैसे माँ अपने कड़ियल जवान के लिए तड़पती है, उस मजलूमियत पर अपना सब कुछ कुर्बान करने को तैयार हो जाता है। चलो कोई मुसलमान हो, कोई मोमिन हो, कोई दीनदार हो, कोई खुददार हो, समझ में आता है, लेकिन शख्सियत हुसैन इब्न अली, आज़मत हुसैन इब्न अली, बाज़ औक़ात ऐसी मिसालें तारीख में मिलती हैं जो इंसान को सोचने पर मजबूर कर देती हैं कि वाकया इस कायनात का सबसे बड़ा मजलूम अगर कोई है तो हुसैन इब्न अली है, जिनका लकब ही मजलूम पड़ गया, अस्सलामु अलैका अय्युहल मज़लूम वब्नुल मज़लूम, जो खुद भी मजलूम है और मजलूम का बेटा भी है। अली इब्न अबी तालिब भी मजलूम है, हुसैन इब्न अली भी मजलूम है, लेकिन ये कैसी मजलूमियत है? गुजर रहे थे जब एक रस्ते से करबला की तरफ, जब रवा दवा थे, ऐसे में एक कस्बा, एक इलाका ऐसा आया कि जहां कुछ मसीही बसते थे, ईसाई, हजरत ईसा के मजहब से ताल्लुक रखने वाले, पानी का वहां कोई वजूद नहीं था, दूर से लोग पानी लाया करते थे। एक खैमे के पास से हुसैन इब्न अली का गुजर हुआ, ये खैमा वहब का, वहब की माँ का, वहब की जौजा का, नई नई शादी हुई थी वहब की। हुसैन इब्न अली जब यहां से गुजरे तो वहब उस वक्त मौजूद नहीं था, वहब की माँ को पैगाम दिया वहब के नाम कि वहब को मेरा सलाम देना, और वहां से चले गए हुसैन, चले गए, और हुसैन के कदमों की तासीर ये थी सलामुल्लाह अलैह कि वहब जिस जगह पर मौजूद थे अपनी माँ अपनी जौजा के साथ, वहां उस मकाम के आगे से ऐसा
चश्मा रवा हुआ मीठा पानी के वहां हैरान, माँ कौन इस मकाम से गुजरा है, यहां तो दूर दूर तक पानी का कोई वजूद नहीं। वहब की मां ने बताया, बेटा वो गुजरा कि जिसके वजूद में मैंने मरियम की तहारत को देखा, जिसके वजूद में मैंने मसीह का नूर पाया, वो जब यहां से गुजरा तो पानी खुद ब खुद जारी हो गया। जो फख्र इस्माइल हो उसके कदमों की यह तासीर हो कोई जाए ताज्जुब नहीं। माँ मैंने भी इस मसीह को देखना है, मैंने भी इसके नूर को देखना है। बेटा उसने तुझे सलाम दिया है। हुसैन इब्ने अली जानते थे, ये इल्म था, ये इल्म गैब था, अल्लाह का दिया हुआ इल्म था, मालूम था। करबला वालों के नाम एक फहरिस्त में तैयार हो चुके थे, उन्हीं नामों में एक जगमगाता नाम, इस पर जमाने के इमाम ने सलाम किया, वो वहब का नाम था। माँ किधर गया वो मसीह मेरा, किधर चला गया, कबीते कूफे की तरफ गया है। फौरन अपने सामान को समेटा, नई नवेली दुल्हन के साथ रवाना हो गए वहब। 12 दिन हुसैन इब्न अली की खिदमत में रहे हैं, 12 दिन दीन सीखा है, 12 दिन हुसैन के पीछे नमाज पढ़ी है, 12 दिन हुसैन से आदाब शरीयत सीखे। यहां तक कि वो दिन आया जो आले मोहम्मद पर बड़ा ही सख्त दिन था, जो दिन आशूर का दिन था। एक के बाद एक अस्हाब हुसैनी शहीद हो रहे थे। यह है तासीर मजलूमियत हुसैन इब्न अली की कि वहब की मां ने वहब को बुलाया, वहब बेटे मैं तुम्हें उस वक्त तक अपना दूध नहीं बख्शूंगी, मैं तुम्हें उस वक्त तक हलाल नहीं करूंगी, मैं तुझसे उस वक्त तक राजी नहीं होंगी जब तक जहरा के लाल पर अपनी जान को कुर्बान न कर दो। अम्मा मैं जा रहा हूं, कहां है ऐसी माएं जिनकी खुशी इस बात में हो कि मेरा लाल हुसैन पर कुर्बान हो जाए। वहब मुसल्ला हुए, असलहे से लेस औजार हर्ब को उठाया, जाने से पहले कहने लगे कि अपनी नई नवेली 17 दिन हुए थे शादी को, अपनी दुल्हन से खुदा हाफिजी कर लूं, मिल लूं। मां फौरन आगे आ गई, बेटे कहीं ऐसा ना हो कि तेरी दुल्हन तुझे जाने से रोक दे, खबरदार उसकी बातों में ना आना, खबरदार मुझे जहरा के सामने शर्मिंदा ना करना, नहीं मैं खुदा हाफिजी करूंगा। वहब ये कहकर खेमे की तरफ रवाना हुए। अपनी दौजा के खेमे पर जब पहुंचे, कहा कि मैं जा रहा हूं शहीद होने के लिए, तो रोकर जौजा वहब ने कहा, मैं तुझे 2 शर्तों के साथ जाने दूंगी, एक ये कि मुझे लेकर चल और हुसैन इब्ने अली से ये कह कि वहब के बाद जौजा वहब जैनब की कनीज बनकर जिएगी, और दूसरी ये कि बरोज हशर हुसैन के नाना के सामने गवाही देना कि मैं तेरे साथ हूं और तेरे साथ ही जन्नत में जाना चाहती हूं। किसी को क्या मालूम था ये वहब से पहले जन्नत में कदम रख देगी। इसने 7 की दुआ मांगी थी, न जाने किस दिल से जौजा वहब ने ये जुमले कहे थे। वहब रवाना हुए, पहले हमले में हुसैन के इस बावफा साथी ने 40 कुफार को फिनार किया, 40 यजीदियों को वासिल जहन्नम किया। जब 40 यजीदियों को वासिल जहन्नम कर चुके तो लौट कर आए अपनी माँ के पास। माँ तो खुश हो गई, मैंने हुसैन के 40 दुश्मनों को वासिल जहन्नम किया। न जाने कैसी माएं थी करबला की माएं, रो कर मादर वहब ने यह जुमला कहा, वहब बेटे तेरी माँ तुझसे तभी खुश होगी
जब तेरा लाशा खाक के करबला पर देखेगी। वह फिर गए मैदान करबला की तरफ, 19 सवारों को मारा, 12 प्यादों को कत्ल किया। उमर साद का हुक्म आया कि घेर कर मारो इसको, ये जवान राणा बहुत ही बहादुर है, इससे अकेले मुकाबला ना होगा। चारों तरफ से नेजे आए, तीरों तबर आए, तलवारें आई, और जब जमीन पर गिरे जौजे वहब दौड़ी है। जौजे वहब जब दौड़कर करीब पहुंची है वहब के, तो एक लम्हे को ये दुआ मांगी वहब की जौजा ने, बारिला मुझे वहब से मिला दे, मैं वहब से मिलना चाहती हूँ, मैं वहब के करीब रहना चाहती हूँ, वहब के साथ जन्नत में जाना चाहती हूँ। शिमर लईन ने हुक्म दिया, अभी वहब जिंदा थे, एक ऐसा गुर्ज मारा गया जौजे वहब को कि वही पर राही बहिश्त बरी हुई। वहब अभी भी जिंदा है, नई नवेली दुल्हन शहीद हो चुकी है। याद रखिए, ये करबला की पहली शहीदा खातून है जौजे वहब। वहब को ले जाया गया बांध कर उमर साद के पास, क्या किया जाए, इसी तरीके से जिंदा जिंदा इसका सर काट दिया जाए। वहब के सर को काटा गया। अजादारों, मुझे नहीं मालूम मैं जुमले कैसे आपकी खिदमत में अर्ज करूं। जब वहब के सर को काटा गया, किसी लईन ने बालों से वहब के सर को पकड़ा, मख्तल में लेकर आया और दूर से फेंका सर वहब को वहब की मां की तरफ। वहब की मां दौड़ कर आई, उस सर को उठाया, जो सर उसके कड़ियल जवान का सर था। करबला की माएं वाकई अक्ल इंसानी में नहीं आ सकती, माँ ऐसी भी होती है, हुसैन की ऐसी भी मोहब्बत होती है, मजलूमियत हुसैन पर अपने जवान लाल को ऐसे भी पेश किया जाता है। सर वहब को अपनी गोद में लिया, प्यार किया और उसके बाद वापस फेंक दिया, कहा कि जो चीज मैंने राह हुसैन में दे दी उसे मैं वापस नहीं ले सकती। मैं कहूंगा वहब की माँ, तुझे सारे आजादार सलाम करते हैं, क्योंकि तूने अपनी सारी कमाई हुसैन की राह में कुर्बान कर दी, और कैसे तू कुर्बान न करती जब फातिमा जहरा ने अपनी सारी कमाई खुदा की राह में कुर्बान कर दी। ऐ वहब की माँ, तुझे सलाम है माम जमाना का सलाम, तुझे सलाम है आजादारों का सलाम। ऐ वहब की माँ, तेरी जैसी माए थी जिनकी वजह से आज तक करबला जिंदा है। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। अला लअनतुल्लाहि अलल क़ौम अज़्ज़ालिमीन व सयअलमुल्लज़ीना ज़लमू आला मुहम्मदिन अय्यम